And today we are going to revise the chapter going to summarize the chapter, that is carbon and its compounds. So carbon and its compounds is all about the element carbon, which has its number as 6 in the periodic table, and its electronic configuration is 2,4, and it cannot form a ionic bond, and it can only form covalent bond. But the ionic bonding are that bonding that are formed due to transfer of electrons. When two atoms transfer their electrons, either they lose or they gain their electrons, that only ionic compounds are formed. But this is not possible for carbon because it is having 4 electrons in its outermost shell, and it requires more 4 electrons for completing its octet. So this process is a huge process, because if it loses its electrons, then it also needs energy, and if it gains its electrons, then also it needs energy. So it forms covalent bonding. Now covalent bonding means sharing of electrons. When two atoms share their electrons, they form covalent bonding. Now carbon is the only atom that can form covalent bonding, and it forms long chains. Carbon has a property of forming long chains, and it can form a long chain to an infinite level. So this was the first topic of our chapter, covalent bonding. As I have told, that covalent bonding means sharing of electrons, not transfer of electrons. Now the second topic is allotropes. Now carbon in our environment is present in free state also and in combined state also. In free state, like coal, charcoal, these are the free states of carbon. But if we talk about combined states, carbon is present in combined states like diamond, graphite, and block fullerenes. So these are the combined state of carbon. Now what does the term allotrope mean? The term allotrope states that it will have a different physical property but will have the same chemical property. Matlab ki uski jo physical property hogi, uska appearance, uski conductivity, wo sab different rahegi, but uska jo chemical formula hoga, uska jo composition hoga, wo same rahega. Waise hi humne chapter mein 3 cases padhe the, diamond, graphite aur Buckminster fullerenes. In teenon mein jo major component present tha wo tha carbon. तो डायमंड का स्ट्रक्चर था हेक्सागोनल स्ट्रक्चर, जिसमें एक कार्बन जो था वो चार अदर कार्बन से कनेक्टेड था. वैसे ही अगर हम बात करें ग्रेफाइट की, ग्रेफाइट में भी कार्बन इज द मेजर कंपोनेंट व्हिच इज प्रेजेंट, बट ग्रेफाइट के स्ट्रक्चर में क्या होता है, एक कार्बन तीन अदर कार्बन से ज्वाइंट रहता है. पहले डायमंड में चार अदर कार्बन से ज्वाइंट रहता है, लेकिन ग्रेफाइट में तीन अदर कार्बन से ज्वाइंट रहता है. और ग्रेफाइट जो है वो सबसे नहीं, बट इट इज मोर सॉफ्टर देन डायमंड. एंड डायमंड जो है वो सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस है इस प्लैनेट पे, बट इट कैन नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी बिकॉज इसके जो पार्टिकल्स रहते हैं बहुत क्लोजली पैक्ड रहते हैं, और इसका फ्री वैलेंस शेल नहीं होता है. और अगर मैं ग्रेफाइट की बात करूँ तो इसके फ्री वैलेंस शेल रहते हैं, जिसके कारण ये कंडक्टिविटी होती है, इसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करा सकता है. और अगर हम बात करें बकमिंस्टर फुलरेंस की, ये इसका जो इसके जो होता है वो C60, मतलब कार्बन के 60 एटम्स कंबाइन करके बकमिंस्टर फुलरेंस बनाते हैं. और ये फुटबॉल शेप में होता है, वो एक स्पीयर शेप में होता है, जिसमें 12 कार्बन जो होते हैं वो 5 अदर कार्बन से कनेक्टेड होता है, और जो 5 कार्बन होते हैं वो 4 अदर कार्बन से कनेक्टेड होता है. ऐसा फॉर्म होता है एक फुटबॉल का स्ट्रक्चर. हमने पढ़ लिया एलोट्रॉप्स. इसके बाद वर्सेटाइल नेचर. वर्सेटाइल नेचर मतलब कि हम इसकी फिजिकल और केमिकल कॉम्पोजिशन की बात करने वाले, कार्बन की, कार्बन के अंदर क्या क्या चीजें रहती है कि जिसके वो फेमस है बाकी अदर एलिमेंट से, उसमें ऐसी क्या खास बात है जो बाकी एलिमेंट्स में नहीं है. तो पहली बात है कैटिनेशन. कैटिनेशन मतलब कि वो लॉन्ग लॉन्ग चेन्स बना सकता है, वो जितनी लॉन्ग चेन्स बना सकता है, बिकॉज इट हैज कोवेलेंट बॉन्डिंग, प्रॉपर्टी ऑफ कोवेलेंट बॉन्डिंग. सेकंड इज टेट्रावेलेंसी. टेट्रावेलेंसी मतलब कि ये चार कंपाउंड्स के साथ एक एक बार में कोवेलेंट बॉन्डिंग बना के शेयर करके इलेक्ट्रॉन्स का बॉन्ड बना सकता है. फोर्थ इज मल्टीपल बॉन्डिंग. मल्टीपल बॉन्डिंग मतलब कि वो डबल बॉन्ड भी बना सकता है, सिंगल बॉन्ड भी बना सकता है, और ट्रिपल बॉन्ड भी बना सकता है. तो ये था, हमने पढ़ लिया. यू हैव टू एक्सप्लेन नॉमेनक्लेचर. यस सर. एज योर क्लासमेट्स और डिडंट एक्सप्लेन. यस सर. एंड एक्सप्लेन होमोलोगस सीरीज, एक्सप्लेन आइसोमर्स एंड सोप्स एंड डिटर्जेंट्स इन डिटेल. रेस्ट ऑफ ऑल ओनली वन. यस सर. नाउ वर्सेटाइल नेचर खत्म हो गया. ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में दो पार्ट्स होते हैं, हाइड्रोकार्बन और बाकी ब्रांचिंग्स जो होते हैं, जिनको फंक्शनल ग्रुप्स बोला जाता है. अब हाइड्रोकार्बन में दो पार्ट्स आते हैं, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड. सैचुरेटेड मतलब कि जो कि सिंगल बॉन्डिंग बनाते हैं कार्बन और कार्बन के बीच में, और उनका जो सफिक्स ऐड होता है वो होता है ANE.
अब मैं बात करूँ अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स, मतलब कि जो डबल बॉन्डिंग बनाते हैं और ट्रिपल बॉन्डिंग बनाते हैं. डबल बॉन्डिंग में जो सफिक्स ऐड होता है उनको बोलते हैं ENE, और ट्रिपल बॉन्डिंग में YNE. तो ये था सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड कंपाउंड जो कि आता है और हाइड्रोकार्बन्स के अंदर. अब आइसोमेरिज्म, आइसोमेरिज्म मतलब कि फिजिकल प्रॉपर्टी और केमिकल प्रॉपर्टी दोनों ही अलग होती है, बट जो मॉलिकुलर फॉर्मूला होता है वो सेम होता है. कई कई कार्बन स्ट्रक्चर्स ऐसे भी होते हैं जिनके स्ट्रक्चरल फॉर्मूला सेम होते हैं, उनको बोलते हैं स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म. फॉर एग्जाम्पल this is pentane. This is a saturated compound. This is pentane. And if I draw another structure of pentane, then this can be drawn as this. तो ये इसका isomerism हो गया. भले ही इसमें भी saturated है, ये भी saturated है, but इसका जो molecular structure है, इसका जो structure है वो अलग है. तो इसको बोलते हैं isomerism. Next, moving forward with functional groups. Functional groups are those groups that carbon has a property कि वो किसी के साथ भी linking बना के atoms के साथ linking बना के groups बना सकते हैं. अब ये जो atom होते हैं ये groups में होते हैं, ये group of atoms होते हैं और इनको बोलते हैं हेटरो एटम्स. तो ये जो लिंकिंग करता है ये हेटरो एटम्स के साथ करता है, जैसे कि हैलोजेंस, कार्बोक्सिलिक एसिड, कीटोन, एल्डिहाइड. तो ये सब जो है इनको बोलते हैं फंक्शनल ग्रुप्स. अब ये फंक्शनल ग्रुप्स के कार्बोक्सिलिक हैलोजेंस में ब्रोमीन आता है, आयोडीन, क्लोरीन एंड फ्लोरीन. दीज टू आर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम्स. नाउ मूविंग फॉरवर्ड विद कार्बोक्सिलिक एसिड. कार्बोक्सिलिक एसिड का जो सिंबल होता है वो COOH होता है. इसमें जो कार्बन होता है वो डबल बॉन्ड बनाता है एक ऑक्सीजन के साथ, और इसके बाद इसके साथ जुड़ता है OH. अब ये इसके बाद होता है एक और है इसमें एल्कोहल, ठीक है. इसके बाद आता है कीटोन. कीटोन का जो फॉर्मूला होता है उसको बोलते हैं सी डबल बॉन्ड ओ. इसको रिप्रेजेंटेशन देते हैं सी डबल बॉन्ड ओ से. एल्डिहाइड का जो फॉर्मूला होता है, मतलब उसको जिस हिसाब से रिप्रेजेंट करते हैं, वो CHO. ये उसका रिप्रेजेंट होता है एल्डिहाइड को CHO के फॉर्म में किसी भी फंक्शनल चेन के हिसाब से जोड़ा जाता है, किसी भी हाइड्रोकार्बन के चेन में. अब एल्कोहल का जो सिंबल होता है वो होता है OH. अब इनके जो सफिक्स होते हैं वो सबके अलग अलग होते हैं. अब एल्कोहल में जो जुड़ता है वो जुड़ता है OL लास्ट में. जैसे इसमें हमने देखा कि सिंगल बॉन्ड में ANE जुड़ता है, वैसे एल्कोहल में लास्ट में OL जुड़ता है. जैसे इथेनॉल इसमें लास्ट में OL जुड़ा है. इसका जो प्रीफिक्स है वो होता है OL, मतलब इसमें अल्कोहल ग्रुप जुड़ा हुआ है. अब S मतलब कि दो कार्बन. आई विल टेल यू फर्स्ट ऑफ ऑल द सफिक्स. अब इसमें हम सिर्फ पांच कार्बन के नेमिंग पढ़ेंगे. तो जब जिसमें एक कार्बन प्रेजेंट होता है उसको बोलते हैं मेथ, दो कार्बन को बोलते हैं एथ, तीन कार्बन को बोलते हैं प्रॉप, चार कार्बन को ब्यूट और पांच कार्बन को पेंट. तो ये जो थे ये सफिक्स होते हैं. इसमें सारे जो है ये पहले जुड़ते हैं. जैसे कि इसमें एथ लिखा हुआ है, मतलब इसमें दो कार्बन के कंपाउंड्स प्रेजेंट है, जिसमें से एक में ऑल जुड़ा हुआ है, मतलब कि एक कार्बन कंपाउंड में अल्कोहल जुड़ा हुआ है. मतलब यहाँ पे मैं अल्कोहल जोड़ देती हूँ. बाकी बची हाइड्रोजन की बारी. इसमें देखो इसने दो बॉन्डिंग कंप्लीट कर ली है, तो एक हाइड्रोजन यहाँ लगेगा और एक हाइड्रोजन यहाँ लगेगा. और इसमें सिर्फ एक ही बॉन्डिंग की है, तो इसमें तीन हाइड्रोजन के कंपाउंड्स लगेंगे. तो ये था एग्जाम्पल अल्कोहल का. वैसे ही कीटोन में ONE जुड़ता है लास्ट में. अगर मैं बात करूं तो इसमें ONE जुड़ता है. जैसे इसमें इथेनॉल था, उसमें लास्ट में ONE जुड़ेगा, तो उसको बोलेंगे कीटोन. और इसमें सी डबल बॉन्ड ओ जुड़ेगा, यहाँ पे OH नहीं आएगा. तो इसमें एक हाइड्रोजन का एटम हट जाएगा और यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ लगेगा. तो ये हो गया एग्जाम्पल. हम एक दो तीन चार हाँ सर, वो बीच के कार्बन में जुड़ता है ऑक्सीजन. डबल बॉन्ड ओ जिस कार्बन में जुड़ा हुआ है उस कार्बन में अगर हाइड्रोजन जुड़ गया तो वो एल्डिहाइड हो जाएगा. हाँ सर, और अगर कार्बन जुड़ेगा तो कीटोन होगा. दोनों तरफ कार्बन जुड़ा है मतलब कीटोन, और किसी एक तरफ अगर हाइड्रोजन जुड़ा है तो एल्डिहाइड. ये है एल्डिहाइड, सॉरी ये है कीटोन और एल्डिहाइड. व्हाट इज द नेम ऑफ दिस कंपाउंड, दिस स्ट्रक्चर? CH3CH3 C2H6 C2H6 C3 C2H6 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 C2H6
is A-N-E. A-N-E.
Now, which function group is added? Ketone. Ketone. For ketones, suffix is O-N-E. So write, erase the E and write down O-N-E. The name is? Propanone. Propane one only likhta sir. Only three carbon can form ketone. Yes sir. Two carbon, one carbon cannot form ketones. Now aldehyde mein, this is aldehyde क्योंकि इसमें सी एच ओ जुड़ा है, सी के डबल बॉन्ड ओ और एच, तो इसको बोलेंगे एल्डिहाइड. और कार्बोक्सिलिक एसिड में सी डबल बॉन्ड ओ ओ एच जुड़ता है, जिसमें कि एक इसको बोल सकते हैं कीटोन और ये हो गया अल्कोहल. तो इसमें जब कीटोन और अल्कोहल कंबाइन करेंगे तब वो बनेगा कार्बोक्सिलिक एसिड. तो उसका एग्जाम्पल हो जाएगा ये हो गया कार्बोक्सिलिक एसिड. कार्बोक्सिलिक एसिड इज द मोस्ट रिएक्टिव एसिड दैट इज प्रेजेंट इन द पीरियोडिक टेबल और इन द फंक्शनल ग्रुप विच एक्ट्स एज अ फंक्शनल ग्रुप. ये सबसे मोस्ट रिएक्टिव एसिड होता है और ये किसी को भी रिप्लेस कर सकता है. ये सबसे स्टेबल कंपाउंड होता है कार्बोक्सिलिक एसिड. वो किसी को भी यहाँ पे रिप्लेस कर सकता है, चाहे वो कीटोन हो, चाहे एल्डिहाइड हो, चाहे अल्कोहल हो. अगर ये तीनों यहाँ पे जुड़े हुए हैं तो वो उसको रिप्लेस करके कार्बोक्सिलिक एसिड जुड़ सकता है, क्योंकि वो सबसे ज्यादा स्टेबल होता है और मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट होता है ये सबसे. तो इसके बाद होता है होमोलोगस सीरीज. अब होमोलोगस सीरीज क्या होता है? होमोलोगस सीरीज मतलब कि जैसे सैचुरेटेड कंपाउंड है, एल्केन हो गया और अनसैचुरेटेड एल्काइन और एल्कीन. तो ये जो तीनों है इसमें एक ही टाइप के एलिमेंट्स जब एक लॉन्ग चेन में या एक लॉन्ग सीरीज में अटैच्ड होते हैं, उसमें सिर्फ या तो एल्केन ही होना चाहिए या एल्कीन ही होना चाहिए या एल्काइन ही होना चाहिए. सेम सैचुरेटेड या अनसैचुरेटेड कंबाइंड होंगे, एक सैचुरेटेड या एक अनसैचुरेटेड कंबाइंड नहीं होगा. सेम टाइप के एलिमेंट्स जो होंगे उनके केमिकल प्रॉपर्टीज जो होंगी वो सेम होंगी इनमें, ठीक है. अब हम बात करेंगे नोमेनक्लेचर का. मैंने आपको बता दिया कि उसके सफिक्स में क्या जुड़ता है और प्रेफिक्स में क्या जुड़ता है. उसके बाद फ्यूल्स एंड फ्लोम्स. फ्यूल्स मतलब कि जब एक सपोज जब हम किसी कार्बन कंपाउंड को बर्न करते हैं तो उसमें से जो फायर नहीं निकलती है, जब फायर नहीं निकलती है उसमें स्मोक एमिट होता है तो उसको बोलते हैं फ्यूल. जब फ्यूल्स में भी ना तीन टाइप के फ्यूल्स होते हैं, जैसे कार्बन सॉरी कोल एंड पेट्रोलियम. कोल एंड पेट्रोलियम जो है ये फ्यूल्स के प्रकार होते हैं. कोल जो होता है ये फ्री स्टेट में प्रेजेंट होता है हमारे एनवायरनमेंट में, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था. कार्बन जो है वो फ्री स्टेट में भी प्रेजेंट होता है और कंबाइंड स्टेट में भी प्रेजेंट होता है. तो कोल जो है वो फ्री स्टेट में प्रेजेंट होता है अब हमारे एनवायरनमेंट में, और ये सल्फाइड्स और ऑक्साइड का मिक्सचर होता है कोल. और इसको कुकिंग के पर्पज के बेसिकली कुकिंग के पर्पज के लिए यूज होता है रूरल एरियाज में, और इसके अंदर कंडक्टिविटी बहुत ज्यादा होती है इसलिए इसको कुकिंग के पर्पज के लिए यूज किया जाता है. और जो पेट्रोलियम है, पेट्रोलियम जो है गाड़ियों में इस्तेमाल किया जाता है. वो बेसिकली जो पेट्रोल यूज़ करते हैं उसका जो बेसिक कंपोनेंट होता है वो पेट्रोलियम ही होता है, जिसके अंदर कार्बन कंपाउंड प्रेजेंट होता है. तो ये हो गया फ्यूल्स. अब फ्लेम्स की बात करूँ तो फ्लेम्स में सैचुरेटेड कंपाउंड का अलग फ्लेम एमिट होता है और अनसैचुरेटेड कंपाउंड का अलग फ्लेम एमिट होता है. सैचुरेटेड के लिए ब्लू फ्लेम्स एमिट होता है. ऐसा क्यों होता है? क्योंकि सैचुरेटेड कंपाउंड में कंप्लीट कंबशन हो जाता है. लेकिन कई कई बार कैसे होता है, जब हम एलपीजी में, जैसे हम एलपीजी गैस यूज करते हैं हमारे होम्स में, तो हम जब खाना बनाते हैं तो जो यूटेंसिल यूज करते हैं उसके नीचे वाला पार्ट पूरा ब्लैक हो जाता है. ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो उसमें एयर मॉलिक्यूल्स, एयर होल्स जो प्रेजेंट रहते हैं उस वेसल में, वो ब्लॉक हो जाते हैं, जिसके कारण फ्यूल को कंप्लीट ऑक्सीडेशन करने के, कंप्लीट प्रोसेस करने के लिए ऑक्सीडेशन का उसको स्पेस नहीं मिल पाता है. एयर होल्स जो है वो ब्लॉक हो जाती है. इसके कारण जो नीचे वाला पार्ट होता है वेसल्स का वो ब्लैक हो जाता है, ब्लैक कलर का टर्नआउट हो जाता है. और अगर मैं बात करूँ येलो या नॉन ल्यूमिनस की, तो ये सूटी होते हैं, मतलब कि इनमें कंप्लीट कंबशन नहीं हो पाता है, कंप्लीट ऑक्सीडेशन नहीं हो पाता है, जिसके बिना कंप्लीट ऑक्सीडेशन के कारण ही इनमें से जो है वो येलो फ्लेम्स निकलती है और ये नॉन ल्यूमिनस होती है. अब हमने फ्लेम्स भी बता दिया. अब केमिकल प्रॉपर्टीज, केमिकल प्रॉपर्टीज चार होती है, ऑक्सीडेशन, कंबशन, ऑक्सीडेशन मतलब एडिशन ऑफ ऑक्सीजन एंड रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन. और अगर मैं बात करूँ कंबशन की, कंबशन मतलब कि कार्बन डाइऑक्साइड को बर्न करना इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, जिसमें कि रिलीज होता है हीट एंड लाइट. हीट एंड लाइट जब इस प्रोसेस में रिलीज होता है उसको बोलते हैं कंबशन. इसके बाद आता है एडिशन एंड सब्स्टिट्यूशन. अब एडिशन रिएक्शन में क्या होता है? एडिशन रिएक्शन में हम हाइड्रोजन को रिमूव करके किसी भी अदर एटम्स को या ग्रुप ऑफ एटम्स को ऐड करते हैं, तो उसको बोलते हैं एडिशन रिएक्शन इन द प्रेजेंस ऑफ कैटल.
catalyst. Like nickel is a catalyst which is used in 200 degree Celsius, जिसको कि 200 degree Celsius में इस catalyst को use करते हैं, तब ये process किया जाता है addition reaction का. और substitution reaction में without the presence of catalyst ये reaction होता है. Catalyst मतलब कि ये सिर्फ reaction में आएगा, इसका कोई भी effect नहीं पड़ेगा reaction में without any chemical property, मतलब वो किसी भी प्रकार से इसको effect नहीं करेगा, वो होता है catalyst. तो addition reaction बता दिया. Substitution reaction में like chlorine, chlorine is an example. जब for example ये CH4 plus Cl2, तो ये form होता है CH3Cl plus Cl HCl. तो इसमें मोस्ट प्रोबेबली अगर हम Cl यूज़ करते हैं तो एसिड फॉर्म होता है रिएक्शन के बाद, दैट इज़ HCl जो इसमें भी फॉर्म हुआ है. तो ये हमारे टॉपिक्स ख़त्म हो गए केमिकल प्रॉपर्टी. अब हम सोप्स एंड डिटर्जेंट्स की बात करेंगे. सोप्स एंड डिटर्जेंट्स हम सब यूज़ करते हैं. सोप एंड डिटर्जेंट का बेसिक काम क्या होता है कि वो हमारे हम अपने कपड़े धोने में इस्तेमाल करते हैं डिटर्जेंट और सोप का. लेकिन वो एक्ट कैसे करता है, वो हमको हेल्पफुल कैसे होता है, वो डॉट को कैसे निकालता है, तो वो हम समझेंगे आप भी. तो सोप का मैं एग्जाम्पल लेती हूँ. COONA. तो ये एक एग्जाम्पल है जिसमें सोप फॉर्मेशन होता है. अब सोप के दो पार्ट्स होते हैं. ये जो पार्ट होता है ये हाइड्रोफोबिक होता है, ये स्ट्रक्चर है. और ये जो होता है ये हाइड्रोफिलिक होता है. अब हाइड्रोफोबिक और हाइड्रोफिलिक का मतलब क्या है? अब सब फोबिया, सब किसी ना किसी को फोबिया होता है. फोबिया मतलब किसी भी चीज से डर लगना. तो इधर इसका मतलब क्या निकल रहा है? हाइड्रो मतलब वाटर और फोबिया मतलब डर. मतलब कि इसको पानी से डर लगता है, ये पानी से इजीली मिक्स नहीं हो पाता है. लेकिन इसकी एक और प्रॉपर्टी होती है जो कि होती है, अगर ये पानी से मिक्स नहीं हो पाता है तो ये ऑयल या फिर ग्रीस पार्टिकल्स के साथ इजीली सॉल्यूट. क्यों लगता है? तो ये वाला जो पार्ट होता है वो नॉन पोलर होता है, और ये हाइड्रोफिलिक जो पार्ट होता है वो पोलर होता है. पानी के अंदर एक प्रॉपर्टी होती है कि वो पोलराइज हो जाता है, मतलब उसके आजू बाजू में जो है ना वो उसको एक केज की तरह बांध के रखता है. तो वो जो केज की तरह बांध के रखता है वो इसकी प्रॉपर्टी नहीं होती है, वो नॉन पोलराइजेबल है, इसलिए वो पानी में मिक्स नहीं होता. और ये पोलराइजेबल है, मतलब ये पानी को केज की तरह बांध के रख लेता है, तो इसलिए ये हाइड्रोफिलिक होता है. हाइड्रोफिलिक मतलब पानी से प्यार करता है, ये इजिली डिजोल्व हो जाता है पानी के साथ, और ये ऑयल के साथ डिजोल्व नहीं हो पाता है. तो सपोज ये एक डर्ट पार्टिकल है, ठीक है, और ये सोप के पार्टिकल्स है. अब ये डॉट पार्टिकल है, अब ये हाइड्रोफोबिक इन नेचर है. अब डॉट का जो पार्टिकल होगा वो ऑयली नेचर का होगा या ग्रीसी नेचर का होगा, तो उसमें कौन काम आएगा? हाइड्रोफोबिक वाला काम आएगा, क्योंकि वही ऑयल में डिजोल्व हो पाता है, वो वाटर में डिजोल्व नहीं हो पाता है. तो उसका जो हेड रहेगा वो डॉट के पास रहेगा, और जो टेल रहेगा यहाँ पे वो हाइड्रोफिलिक होगा. तो ये एक्शन करेगा ये डॉट पे ताकि वो उभर के ऊपर आ जाए. तो जब ये एक्शन होता है, ये कब होता है? जहाँ जहाँ पे हमारे कपड़े में जहाँ जहाँ पे गंदगी होती है वहीं पे ये काम होता है, वरना नहीं होता है. अब जब हम ये काम हो जाता है, तो जब हम कपड़े को पानी में डालते हैं और निकालते हैं, तो जो डॉट पार्टिकल्स है वो रिमूव हो जाती है ड्यू टू द एक्शन ऑफ हाइड्रोफोबिक पार्ट ऑफ द सोप. तो ये जो है ये हेल्प करता है इधर सरफेस ऑफ द वाटर पे. तो ये जब डॉट निकल जाता है और हम लोग जब उसको और ज्यादा रब करते हैं, तो उसमें जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं डॉट के वो रिमूव आउट हो जाते हैं. दिस फॉर्मेशन इज कॉल्ड व्हाट? सर मिसेल फॉर्मेशन. व्हाट इज दिस कम? सर जब हम कोई भी डॉट पार्टिकल को रिमूव करते हैं तो एक वाइट टाइप ऑफ क्लम्जी सा एक वाइट टाइप ऑफ प्रेसिपिटेट फॉर्म होता है जो कि इजीली सॉल्वेंट नहीं होता है पानी के साथ, उसको बोलते हैं स्कम. ओके, सो
एक एक कंपाउंड है, उसका उसका फॉर्मूला है C5H8O. C5H8O. इससे दो अलग अलग फंक्शनल ग्रुप से कंपाउंड बनाना है. ये ऐड करने होगा. चार पाँच, उसमें आठ हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं. एक दो तीन चार, कार्बन भी जुड़ा हुआ है. कार्बन डबल बॉन्डिंग भी कर सकता है. एक दो तीन, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ. छः सात आठ हुए. सिंगल बॉन्ड लगाऊं यहाँ पे तो नौ और दस, ये लो हो गया सर, हो गया डन. हाँ ओके.